आज मैं बहुत डरी हुई थी क्योंकि मुझे एयर फ्रायर फर्स्ट टाइम यूज़ करना था। सो मैं एक मसाला प्रिपेयर करती हूँ कॉर्न में लगाने के लिए। फिर कॉर्न में इसे मैं अच्छे से लगा देती हूँ। ये देखो मेरे हस्बैंड की एंट्री हो गई। उसके बाद फिर मैं इसे रख देती हूँ एयर फ्रायर में। मैंने कहीं देखा था 180 डिग्री पे रखना है 15 मिनट के लिए, तो ऐसे ही मैंने फॉलो किया। साथ में हमारा ये टी बन रहा है और मैगी बन रहा है क्योंकि हम सोचे थोड़ा अच्छे से ब्रेकफास्ट करते हैं। ये मैं बीच बीच में दबा के देख रही हूँ कि ये पका है या नहीं पका है। और 15 मिनट के बाद ये निकल गया एंड इट्स रेडी। सीरियसली इट वाज वेरी यमी।